एक्सीडेंट ही किया रोजी ने एक्सीडेंट ही किया टक्कर वाली मारी जवान की कहां से आते हैं कहां से आते हैं अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज ज़हीर सन कुल्फियां खावेंदा पिया सन गिदी वेंदा ये हुन सन कुल्फियां ते गिना करे सी वीआईपी बहुत ज्यादा सा कोई बारिश आई है मरी दा माहौल बहुत बारिश आई थे मरी दा माहौल रे घणा कुल्फियां गिना दे कुल्फियां ने ही नहीं कोई लगने मुक गई हैं हैं कुल्फियां ए हे ओ कुल्फियां वाले को नहीं दिखा के दिखा दे ओ देखो बंद भी कुल्फियां बंद की दी कुल्फियां हैं ओ लुक हां ना पे कुल्फियां हैं इडू काम ही खले बराई भेड़ा फिट गई हैं हां गिरनी है ना ना गिरनी है वो वजह चैनल पर रैंक थी अभी अच्छा दुकान ये दोस्त दुकानदार साडे से दुकान स्पेशल खुलेंदे थी कैमरे ते हाथ चा मारना या कतरुक ए देखे ए हाथ लगी होन देगा ए असल पैसे दे तू उसनु पैसे दे कुल्फी बढ़िया कुल्फी हां भाई प्रोफेशनल व्लॉग नहीं बनदा पे तेरा इडू तक विचा बुड्ढे पैसे दे कितने ओ पैसे दे घर रह गए मेरे मैं चाटा ही मरे ना होना अच्छा चाटे भी नहीं होने इधर रेहान कमांडा वेंदा पे वाल कुतराए इसचा एक कुल्फियां खवाए से बड़ा बड़ा गल वापस बने से फोटो मारे भाई हां ये असल रिजल्ट होना ना क्या करना चाहते हो दोस्तों हैं मैं मुझे बड़ा मजा आया कुल्फी गिन के अच्छा एक्सीडेंट ही किया रोजी ने एक्सीडेंट ही किया टक्कर वाली मारी जवान की ये गुखड़ा बैठा आई नक्कर बड़ा और डांग नहीं मरे ने ए तो नहीं देख सकता ठीक है ससुर मारना चाहते हैं ये कौन है बना जो लेट बंदी मेरी एक कसम खारा दी मेरे वीरान बात कल बाकी करे दोस्तों तो ज़हीर दे चैनल में सब्सक्राइब भी कर रहा है अच्छा चैनल सब्सक्राइब कर दो बहुत चाहिए कुल्फी खाने दे अरे कुल्फी क्या करता क्या यार हम तू जूस पिला से ठीक है रोजी माल की जगू ये देख कितनी माहौल बना होता है पानी कितने ठीक है दोस्तों ने कहा बहुत ज़्यादा बारिश है बारिश बड़ी बारिश रोज ही डर की है बारिश का ओए वन बिरानी खा वन के ना ऑर्डर नहीं आया आंधी बिल्कुल भी रात बदी है हां अगली वीडियो कितने बजे से मान के अगली वीडियो टुक्कर ते बने माजे होटल ते अच्छा हमारे ना ऑर्डर कर देंगे ये देखो रोजी पठान भला शौक बदखां रखंदा चिट्टे रंग वाली बदखां रखी भी है स्पेशल मुल्तान जो मंगाई है सो एक जोड़ी 10,000 की जोड़ी मंगाई सो वो उम्मीद रोज ज्यादा बदखां रखने का शौक है लगता है मलिया में नहीं अगे आराम रख रोटियां मैं आया तो वीडियो बनावन मल्ला लगे या तो खलो वनो आराम नाल इजियां ने की दी होनी कां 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 लाई वदी हैं गां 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 मलिया में नहीं कोई फ्लो थी वो आराम नाल वीडियो न बनावन दियो माल गई हैं इंटरव्यू को गिनाए आज ना कोई बरखा कोल